ये कितना गले पे देख हो किस प्रकार का है। का नाम पाड़की है, वो तो उससे रखते हैं पड़की पाड़की है मुर्गे की तरह है ना। ये क्या है पाड़की बोलते पाड़की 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 पाड़ PARKI ये असम का नहीं है पहाड़ का है वो ये नदी में आते हैं वो नदी में इसको फार्म पाड़ सकता है तो आगे नहीं दिखता है नहीं है अभी ये क्या बोलते हैं बॉक्स बॉक्स उसका था चाहिए उसको लोगों ने फार्म खराब हो Tap shutter button to search. Tap shutter button to लकी नाम है इसका पड़की Mui ada semua